हैं क्या हम इधर किधर चल रहे हैं? हाँ जी, जोर लग रहा है चलिए हम इधर नीला बता निकल क्या नाम ब्रश काट मुंशी साहब, ब्रश काट रहा। जोर लग रहा हाँ जी बड़ा इधर तो देखें जरा। कौन लगने आता है इसमें? हाँ जी, आपने काटा है इसको? कितना काटा है? थोड़ा लग गया हैं? खाली मरा कोई अंदर तो नहीं क्या पता होना ये बढ़िया था ये ना भेजना जल्दी था ये ना बुटा भेजना रहा है इतने उसमें तो वो यूनियन लगा तो नहीं है। आपने नहीं काटा? नहीं काटा है कितना? तो 1 फुट में काटा हुआ 1 फुट? कितनी चौड़ाई होगी थी? 3 फुट चौड़ाई तकरीबन 3 फुट होगी। 3 फुट, वाह जी।